हाँ भी दोस्तों की हाल है। अज आपां सिलाई मशीन का पैर रेस ठीक करांगे। देखते इस की प्रॉब्लम है तो की दिक्कत है। शुरू करते हैं आपां वीडियो। सब तो पहला आप इसकी मेन लीड चेक करांगे। मेन तार दे विच की फॉल्ट है या सही है। मेन तार दी ओके है। तारां दोवें ठीक हैं। हुण इस दे विच लगा होया डाइड भी ठीक है। इस दे विच लगी हुई पत्ती ते कार्बन लगी है ਜਾਂ स्पर्क वज गया है। चेक करते हैं उसनूं। इसके प्लग दे के पर लुप ला दी है। इसको हम चेक करते हैं। इसकी स्पीड नहीं कम कर रही। इसकी स्लो स्पीड हो गई। वर्क नहीं कर रही। इसकी स्लो स्पीड है। हाई स्पीड हो गई। स्लो हाई। हम पैर अपना बिल्कुल सही हो चुका है। हम आप इसनूं फिट कर देंगे हाँ।
ਪੈਰ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਦੋਨੇ ਸਪੀਡਾਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖਣ ਲਈ ਸਾਡਾ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਵੋ। ਥੈਂਕ ਯੂ।